अगर हम और एक सेशन अच्छा खेलते सुबह मैं और पुजारा तो सिचुएशन थोड़ी और इजी बन जाती है हम लोगों के लिए कम्युनिकेशन पार्टनरशिप बैटिंग बहुत जरूरी है यहाँ पे आई नो यहाँ पे लोग बहुत जब हम लोग खेलने आते हैं बहुत अपसेस्ट हो जाते हैं नंबर से कि किसने कितने बनाए और कौन कितनी एवरेज के साथ खेल रहा है बट इवेंचुअली आप पार्टनरशिप कितनी कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे ढाई सौ रन भी बहुत बड़ा टोटल हो जाता है थैंक यू सर अब लग रहा है क्रिकेट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए हैं <laughs> खेळ म्हणला की हारजी जी आलीच कधी कुठला संघ जिंकतो कधी कुठला संघ हारतो त्यामुळे भारतीय संघ हारल्याचं दुःख हे नाही आहे त्याच्यापेक्षा भारतीय संघ ज्या पद्धतीने हारला त्याचं दुःख नक्कीच आहे कारण गेला सामना भारतीय संघाने मस्तपैकी खेळ करून जिंकलेला होता ती लय भारतीय संघाला राखता आलेली नाही आहे आणि जो सामना गमावला तो एक डाव आणि शहात्तर धावांनी गमावला सगळेच फासे उलटे पडले त्यामुळे प्रेस कॉन्फरन्समध्ये जेव्हा विराट कोहली आला तेव्हा त्याला ते नाणेफेक जिंकल्यानंतर प्रथम फलंदाजी का घेतली ह्याच्यापासनं भारतीय मिडल ऑर्डरचं सातत्याने डोळ्यात खोपणारं अपयश इथपर्यंत सगळे प्रश्न विचारले गेले विराट कोहलीचा आणि संघ व्यवस्थापनाचा एक मोठा गैरसमज आहे की वर्ल्ड इज अगेन्स्ट यू अँड यू हॅव टू प्रू देम रॉंग असं अजिबातच नाही आहे माध्यमांना ते कित्येक वेळेला आपला शत्रू धरतात आपला मित्र धरत नाहीत आणि त्यामुळे हा राग पराभवानंतर उफाळून आलेला दिसतो मला व्यवस्थापनाला भारतीय कप्तानाला एवढीच विनंती करायची की तुमच्या विरुद्ध जग नाहीये फक्त चुका कबूल केल्याशिवाय त्याच्यात सुधारणा ना होत नाही सध्याच्या घडीला तीन नंबरचा चेतेश्वर पुजारा चार नंबरचा विराट कोहली पाच नंबरचा अजिंक्य राणे यांच्या खेळामध्ये सातत्य नाहीये ही गोष्ट नाकारून चालणारच नाही मान्य आहे की इंग्लिश बोलर्सनी केलेली बोलिंग ही अफलातून होती आणि त्यांच्या सातत्याला हे लोक अक्षरशः वैतागलेले आहेत आणि तो परिणाम आपल्याला लिड्सच्या टेस्ट मॅचमध्ये दिसून आलेला आहे मी एवढंच म्हणेन अजून सर्व काही गमावलेलं नाही आहे वन ऑल आहे आणि आता ओव्हल आणि शेवटची मॅन्चेस्टरची टेस्ट मॅच होणं बाकी आहे फक्त चुका कबूल करा म्हणजेच प्रगतीचा मार्ग सापडेल याच्यामध्ये विराट कोहली प्रेस प्रश्नाला उत्तर देना आपकी अराउंड ऑप्शन लाइन तो ठीक है the, around the, around the, the लेकिन कितना इंपॉर्टेंट होता है किससे ज्यादा शक हो रहा है लाइन से हो रहा है लेंथ से हो रहा है या दोनों से हो रहा है और क्या सुझाव है उसका थैंक यू सर अब लग रहा है क्रिकेट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए बेसिकली uh, उन लोगों ने हमसे काफी अच्छी बोलिंग करी uh, इस मैच में और जैसे मैंने बोला कि कल हम लोगों ने काफी अच्छी बैटिंग करी पूरा दिन uh, गेम को चौथे दिन में उस सिचुएशन में लाने के लिए कि अगर हम और एक सेशन अच्छा खेलते सुबह मैं और पुजारा तो सिचुएशन थोड़ी और इजी बन जाती हम लोगों के लिए लेकिन सुबह आके जो उन्होंने आज बोलिंग करी है नई बॉल से uh, जो एरियाज उन्होंने बोलिंग करी और लेंथ स्पेशली जैसे आपने बोला वहां पे आपको हर बॉल पे प्रिसाइस होना है अपने डिसीजन मेकिंग में ऐसा नहीं है कि आप एक फॉल्ट करेंगे और बॉल इतना दूर है कि आपका एज नहीं लेगी तो ये हमें एक्सेप्ट करना होगा कि हमारे लिए वो इतना इजी नहीं होने देंगे बैटिंग और हमको यहाँ पे रन बनाने के लिए डबल एफर्ट लगाना पड़ेगा डबल कॉन्सेंट्रेशन रखनी पड़ेगी और उस चीज को हमको एज अ अपॉर्चुनिटी लेना चाहिए एज अ एज अ टेस्ट लेना चाहिए अपना कि हमारे अंदर कितना कैरेक्टर है कितनी पेशेंस है कितना रिजोल्व है कि यहाँ से हम सिचुएशन को धीरे धीरे बिल्ड करके उस सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं क्योंकि ये जगह ऐसी यहाँ पे आप मार के सिचुएशन से नहीं निकल सकते आपको पेशेंटली गेम को बिल्ड करना पड़ेगा और अपना ट्रू कैरेक्टर रियलाइज करना पड़ेगा और कम्युनिकेशन पार्टनरशिप बैटिंग बहुत जरूरी है यहाँ पे आई नो यहाँ पे लोग बहुत जब हम लोग खेलने आते हैं बहुत अपसेस्ड हो जाते हैं नंबर से कि किसने कितने बनाए और कौन कितनी एवरेज के साथ खेल रहा है बट इवेंचुअली आप पार्टनरशिप्स कितनी कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे ढाई सौ सौ रन भी बहुत बड़ा टोटल हो जाता है फर्स्ट इनिंग्स में तो अगर आपको वो साठ साठ पचास पचास की पार्टनरशिप भी लेके जा रही है वहां तक तो आपने काम कर दिया अपनी टीम का तो हमें वही फोकस रखना है कि हम लोग पार्टनरशिप बैटिंग कितनी और इफेक्टिवली कर सकते हैं राधर देन फोकसिंग ऑन इस इंडिविजुअल ने ये नहीं किया या इस इंडिविजुअल ने वो नहीं किया अगर आप पार्टनरशिप में खेलेंगे तो एज अ टीम आपकी सिचुएशन और स्ट्रांग होती चली